एक छोटी प्यारी बिल्ली जिसका नाम लूसी था, एक दिन खुशी से स्कूल जा रही थी। रास्ते में उसने आइसक्रीम वाले से आइसक्रीम खरीदकर खुशी से खाने लगी। स्कूल पहुंचकर एक फंक्शन में लूसी ने डांस में हिस्सा लिया और खुशी से डांस करने लगी। तभी अचानक लूसी को चक्कर आने लगे, उल्टी होने लगी। प्रिंसिपल सर लूसी को लेकर हॉस्पिटल गए। जल्दी से हॉस्पिटल में मोटू बिल्ली डॉर ने बतलाया कि लूसी को आइसक्रीम खाने से प्रॉब्लम हुई है। अब वो ठीक है। लूसी खुशी से ताली बजाने लगी। हॉस्पिटल से बाहर आते ही